गुड मॉर्निंग भाइयों। आपके लिए नया वीडियो लाया हूँ यार। सुबह सुबह देखो हम वीडियो बना रहे हैं। ओके गाइस, तो रात में बहुत ज़्यादा बारिश हो गया, इसीलिए अपना काम भी नहीं हो रहा है। बहुत स्लीप मार रहा है यार, इसीलिए हम लोग सोया हूँ यार। देख सकते हैं आप लोग, सारा का सारा गाड़ी खड़ा है और मशीनों खड़ा है यार। बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है, इसीलिए अब ग्रेडर आएगा, ग्रेडर मारेगा तभी काम चलेगा, उसका बगैर काम नहीं होगा। आप लोग देख सकते हैं। चलिए ठीक है गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।